विवाह में हम लकड़ी के बने हुए तोते को मंडप के स्तंभ में बांधते हैं और यह तोता हमारे इस 84 लाख योनि का एक ऐसा पक्षी है जो भक्षण तो तिक्त करता है, खाता तीता है, किंतु बोलता अत्यंत मधुर है। ये प्राकृतिक रूप से सुख अर्थात तोते की ये विधि होती है। और जैसे तोता जैसे जहाँ जिस फल में अपना मुख लगा दे वो फल अत्यंत द्रवित और मीठा होता है, ऐसा माना जाता है परंपरा के अनुसार। तो यह जो तोता है ये हमारे दाम्पत्य जीवन के सापेक्षकत्व में साभिप्राय में यह कहता है कि भाई देखिए, आज से जिस गृहस्थी में हम प्रवेश कर रहे हैं इसमें हमें भौतिक युग के बहुत से विष का पान करना है और उस विष का पान करते हुए भी हमें अपने वाणी को मधुरता पूर्वक रखना है। लोक व्यवहार की परंपरा में परिवार में तत्त मति से भिन्न लोग बहुत से होते हैं, सबकी अपनी विचारधाराएं होती हैं, सबके अपने अपने विधि और क्रियाकलाप होते हैं। किंतु आज से जब हम इस दाम्पत्य जीवन में प्रवेश कर रहे हैं, वर वधू के साथ संकल्पित पाणी ग्रहण कर रहे हैं, तो हमें इस सुख अर्थात तोते से ये सीखना चाहिए कि इस संसार रूपी विष के सागर में बहुत से ऐसे विष हैं जिनका पान तो करना पड़ता है, किंतु उसका पान करते हुए भी अपनी मधुरता को, अपने गुण को, अपने स्वभाव को हमें उसी प्रकार नहीं छोड़ना पड़ता है। जैसे गाय खाती तो कसैली घास है किंतु दूध हमेशा मीठा ही देती है, उसके स्वभाव में कभी परिवर्तन नहीं होता। वही कार्य यह सुख भी करता है। ये तोता खाता तो अत्यंत तिक्त है किंतु इसके मिठास में, इसके बोली में एक विशेष मिठास होती है और वह मिठास ऐसी होती है जो यदि किसी फल का भक्षण कर ले तो वो फल भी अत्यंत द्रवित, सुगलित और मीठा हो जाता है। और हमको इस सुख के द्वारा यही सीखना चाहिए। सु का अर्थ है शुद्ध और शुद्ध रूप से जो गाया जाए, कहा जाए, वही हमको अपनी वाणी के द्वारा प्रयोग करना है। ये तोता हमको ये बताता है कि जीवन में जो भी है वो सत्यता पूर्वक, निष्ठा पूर्वक हमको मीठे वाणी का प्रयोग करना है। सत्य सनातन धर्म की नीति परंपरा भी ऐसी कहती है कि सत्य यदि कड़वा हो, अप्रिय हो, तो ऐसे सत्य का भी प्रयोग नहीं करना चाहिए। सत्य वही सत्य बोलना चाहिए जो सबको प्रिय लगने वाला है, अर्थात शुद्ध रूप से शुक्लः शुक के द्वारा ये ज्ञान मिलता है। इस तोते से ज्ञान मिलता है। संस्कृत में तोते को सुक कहा जाता है और शुक जो है वो हमेशा शुद्ध और मीठा गायन करता है। जीवन के इस दाम्पत्य में भी हमें यही शिक्षा मिलती है कि सारे सांसारिक विषयों को सहने के बाद भी, पीने के बाद भी हमें अत्यंत मधुर और मीठा व्यवहार अपने इस परिवार के साथ करना है, क्योंकि कन्या एक परिवार को छोड़ करके दूसरे परिवार में प्रवेश करती है। वहाँ के आचरण, व्यवहार, सभ्यता, स्थिति, परिस्थिति, अनुकूलता, प्रतिकूलता आदि तत्त नियमों को उसे धारण करना पड़ता है। उस धारण करने में उसका भाव शुद्ध हो और वह अपनी वाणी को नियंत्रित रूप से रखे। यह शिक्षा हमें भौतिक रूप से इस लकड़ी, आम के लकड़ी के बंधे हुए तोते जो स्तंभ में बंधे होते हैं, उनसे यह ज्ञान प्राप्त होता है।